हर खांसी का शरबत तो होता है, लेकिन शायद ये वो खांसी का शरबत नहीं था जिसके इस्तेमाल के बाद आपको फ़ायदा नहीं हुआ। जिस तरह खांसी की मुख्तलिफ़ इक़साम हैं, इस तरह इनमें इस्तेमाल होने वाले शरबत की भी मुख्तलिफ़ इक़साम हैं। आज हम आपको खांसी में इस्तेमाल होने वाले शरबत और इनकी इक़साम और खांसी की इक़साम के बारे में बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं डॉक्टर मोइन। आज एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप भी इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। खांसी की 3 बड़ी इक़साम हैं, जिसमें सबसे पहले खुश्क खांसी, दूसरे नंबर पर खुश्क खांसी के साथ फ्लू का हो जाना और तीसरी है खांसी के साथ बलगम का आना। सबसे पहले हम खुश्क खांसी की बात करेंगे। खुश्क खांसी सर्दी मौसम की तब्दीली की वजह से, सर्दी की वजह से, स्मोक की वजह से या सीजनल एलर्जी की वजह से आपको हो सकती है, जिसमें मरीज़ को सिर्फ खांसी होती है, इसके अलावा वो दूसरे मसाइल का सामना नहीं करना पड़ता। थोड़ी देर खांसने के बाद खांसी ठीक हो जाती है, इसके बाद फिर थोड़ी देर बाद मुसलसल खांसी आती रहती है। इस तरह की खांसी के लिए हाइड्रालिन, एसिफाइल और पल्मानोल शरबत इस्तेमाल किए जा सकते हैं। खांसी की जो दूसरी किस्म है, इसमें है खांसी के साथ फ्लू का हो जाना, जिसमें गले में इरिटेशन होती है, आँख और नाक से पानी बहता है, इन्फ्लुएंज़ा या फिर पोस्ट नसल ड्रिप का इशू हो जाता है, चेहरे का इशू हो जाता है। इस तरह की खांसी के लिए डेक्स्ट्रोमेथोफिन या डाइफिनहाइड्रोमिन वाले सिरप इस्तेमाल किए जाते हैं। डेक्स्ट्रोमेथोफिन जो है, ये जो नज़ला ज़ुकाम या इन्फ्लुएंज़ा इसकी वजह से होने वाली खांसी को रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और इसमें जो डाइफिनहाइड्रोमिन है वो भी ज़ुकाम या आँखों में से पानी का बहना, नाक से पानी का बहना, गले में इरिटेशन होना या फिर पोस्ट नसल ड्रिप चेहरे का इशू होना, इस तरह की खांसी को रोकने के लिए फ़ायदेमंद साबित होता है। याद रखें कि इस तरह के सिरप डेक्स्ट्रोमेथोफिन और डाइफिनहाइड्रोमिन ये कभी भी एस्थमा या फिर ब्रोंकाइटिस या स्मोकिंग की वजह से जो खांसी होती है उनके लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता। अगर आपको इस तरह की अलामात हैं तो इसमें आप कौन से शरबत इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह की अलामात में आप कोरेक्स डी, हिस्टामोल डी, पैसिफिक डीएम, हाइड्रालिन डीएम ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगली किस्म है खांसी का बलगम के साथ आना। इस तरह की खांसी के लिए एक्सपेक्टोरेंट सिरप इस्तेमाल करवाए जाते हैं। एक्सपेक्टोरेंट सांस की नाली में होने वाले इन्फेक्शन की अलामात को रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस किस्म के इन्फेक्शन में आम सर्दी, ब्रोंकाइटिस, दमा, नमूनिया वगैरह शामिल होते हैं, जो सांस की नाली के ज़रिए फेफड़ों में बलगम जमा होने का सबब बनते हैं। बलगम जमा होने की वजह से आपको खांसी हो सकती है और आपको सीने में दर्द हो सकता है। अगर आपको इस तरह की खांसी की अलामात हैं तो उसमें आप कौन सा शरबत इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आप वेंटोलिन, ब्रिटनेल, म्यूकोनिल, कोसोम ई, एसिफिड डीएम, ब्रोनोकाल और एसिफाइल इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप बच्चों में काफरिब ड्रॉप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो छोटे बच्चे हैं, नौज़ायदा हैं, 6 माह से कम या 1 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, उनमें काफरिब ड्रॉप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो खांसी के लिए नहायत ही मुअस्सर हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन के बटन को दबा दें ताकि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।